भाई सबसे ज़्यादा बच्चों में यूज़ करने वाले जो ड्रॉप है, जो सर्दी खांसी बुखार के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार होते हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, वो कौन से 3 ड्रॉप है जो बच्चों में सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं? तो भाई 3 हैं। पहला इसमें आता है नोब्लॉक, ठीक है? जिसके अंदर फिनाइलफ़िनाइन, क्लोरोफेनिरामिन कंटेंट रहता है, पैरासिटामोल भी रहता है नोब्लॉक के अंदर, जिससे बच्चों को सर्दी और बुखार में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। दूसरा है अस्टाकाइन, जो बच्चों को दे सकते हैं अपन, ठीक है? अस्टाकाइन एलिस में देना, अस्टाकाइन पी में देना, प्लेन अस्टाकाइन भी नहीं देना, अस्टाकाइन एलिस में दे सकते हैं। लेवोसाल्ब्यूटामोल होता है, उसके अंदर एम्ब्रोक्सोल होता है, गुआनफेंसिन होता है। और तीसरा जो होता है ड्रॉप सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला गुड सेफ ड्रॉप, ठीक है? ये तीनों ड्रॉप अगर किसी बच्चे को अगर देंगे तो उसकी सर्दी खांसी बुखार में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी, वो भी वायरल फीवर में, ठीक है? तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना ना भूलें।